नमस्कार दोस्तों, आपके अपने पसंदीदा चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे आरआरसी ग्रुप डी 2019 के बारे में। किस जोन में कितने फॉर्म अभी तक भरे गए हैं। हम डाटा कलेक्ट किए हैं 10 अप्रैल 6 बजे सुबह तक का डाटा कलेक्ट किए हैं। आपको बता देंगे कि सेफ जोन कौन रहने वाला है और डेंजर जोन कौन रहने वाला है। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी दबा दीजिए ताकि आपको हर दिन का अपडेट मिलता रहे। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले SER साउथ ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे बिलासपुर, साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे बिलासपुर। यहाँ पर टोटल वैकेंसी है 1664। यहाँ पर अभी तक फॉर्म भरे गए हैं 2,33,644 और यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 140 स्टूडेंट, मतलब एक सीट पर 140 स्टूडेंट कंपटीशन करेंगे, एग्ज़ाम देंगे। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट है आपको NCR इलाहाबाद, नॉर्थ सेंट्रल रेलवे इलाहाबाद, नॉर्थ सेंट्रल रेलवे इलाहाबाद। यहाँ पर टोटल सीट है 4730 टोटल सीट है। तो 4700 सीट यहाँ पर फॉर्म अभी तक आए हैं 6,32,822 और यहाँ पर 133 का कंपटीशन चल रहा है। नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट आपको है NWR नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे जयपुर, नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे जयपुर। यहाँ पर वैकेंसी है टोटल 5249, 5249 यहाँ पर फॉर्म आया है अभी तक 6,94,302 और यहाँ पर 132 का कंपटीशन चल रहा है। नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट है NEFR नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर रेलवे, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे गुवाहाटी का देखेंगे कि टोटल वैकेंसी जो है 2894 है और अभी तक फॉर्म आया है 3,56,265 और यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 123 का। चलिए उसके बाद नेक्स्ट है ECR ईस्ट सेंट्रल रेलवे हाजीपुर, ईस्ट सेंट्रल रेलवे में टोटल वैकेंसी है 3563। यहाँ पर फॉर्म आया है अभी तक 3,78,370, यहाँ पर 106 का कंपटीशन चल रहा है। चलिए उसके बाद है गोरखपुर, NER गोरखपुर, नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे गोरखपुर। यहाँ पर टोटल वैकेंसी है 4002 और यहाँ पर फॉर्म भराया है 4,19,216 और यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 104 का। उसके बाद है ईस्ट कोस्ट रेलवे भुवनेश्वर, ईस्ट कोस्ट रेलवे भुवनेश्वर में जो है वैकेंसी है आपको 2555 और अभी तक फॉर्म भरा है 2,52,816 और यहाँ पर कंपटीशन जो चल रहा है 98 का कंपटीशन चल रहा है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है WCR वेस्ट सेंट्रल रेलवे जबलपुर, वेस्ट सेंट्रल रेलवे जबलपुर में टोटल वैकेंसी जो है 4,019 और यहाँ पर फॉर्म भरा है अभी तक 3,85,938 और यहाँ पर 96 का कटअप कंपटीशन चल रहा है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट है NR दिल्ली, नॉर्थ रेलवे दिल्ली में टोटल वैकेंसी 13,153 यहाँ पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी थी और यहाँ पर अभी तक फॉर्म भरा है 12,64,340। यहाँ पर फॉर्म भी ज़्यादा आ चुके हैं। यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 96 का। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है WR मुंबई, मतलब वेस्टर्न रेलवे मुंबई। यहाँ पर टोटल वैकेंसी है 10,334 और यहाँ पर अभी तक फॉर्म आए 8,11,352 और यहाँ पर 675 का कंपटीशन चल रहा है। उसके बाद है ACR कोलकाता, मतलब साउथ ईस्टर्न रेलवे कोलकाता, साउथ ईस्टर्न रेलवे कोलकाता में टोटल वैकेंसी है 4914। अभी तक यहाँ पर फॉर्म आए हैं 3,65,616। यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 74 का, मतलब 74 का कंपटीशन चल रहा है। उसके बाद बता दें कि SCR साउथ सेंट्रल रेलवे कोलकाता सिकंदराबाद, साउथ सेंट्रल रेलवे सिकंदराबाद में बता दें कि आपको टोटल वैकेंसी 9,328 है और यहाँ पर फॉर्म रहा है 6,85,934। यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 73 का, 73 का कंपटीशन चल रहा है। उसके बाद है SR कोलकाता साउथ रेलवे चेन्नई है। यहाँ पर टोटल वैकेंसी है 9,579 और यहाँ पर अभी तक फॉर्म आया 6,88,132 और यहाँ पर कंपटीशन चल रहा है 71 का। उसके बाद देखेंगे ER कोलकाता, ईस्टर्न रेलवे कोलकाता में जो है वैकेंसी है 10,873 और यहाँ पर फॉर्म अभी तक भरा है 7,32,624 और यहाँ पर कंपटीशन अभी चल रहा है 71 का। उसके बाद देखेंगे। उसके बाद जो है CR मुंबई, सेंट्रल रेलवे मुंबई है। सेंट्रल रेलवे मुंबई में टोटल वैकेंसी जो है 9,345 है। यहाँ पर 6,18,780 कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर दिए हैं और यहाँ पर 66 का कंपटीशन चल रहा है। उसके बाद देखेंगे SWR साउथ वेस्टर्न रेलवे हुबली जो है यहाँ पर टोटल वैकेंसी है 7,167 और यहाँ पर अभी तक फॉर्म भराया है 4,32,603 और यहाँ पर 60 का कंपटीशन चल रहा है। तो सब जोन का आप देख लीजिए। अब यहाँ आप देखिए कि किस जोन में कितना फॉर्म, कौन जोन सेफ रहने वाला है, कौन डेंजर रहने
वाला है। तो यहाँ पर देखिए 5 डेंजर जोन को हम सेलेक्ट किए हैं। तो 5 डेंजर जोन आपके सामने है। यहाँ पर देखिए बिलासपुर है, इलाहाबाद है, जयपुर है, गुवाहाटी है, हाजीपुर है। देखिए बिलासपुर में 140 का कंपटीशन चल रहा है, इलाहाबाद में 133 का कंपटीशन चल रहा है, जयपुर में 132 का कंपटीशन चल रहा है, 123 का कंपटीशन चल रहा है गुवाहाटी में, और हाजीपुर में 106 का कंपटीशन चल रहा है। तो ये सब जोन जो है डेंजर जोन में आते हैं, अभी आ रहे हैं मतलब। इसके बाद है 5 सेफ जोन। सेफ जोन आपको बता दें कि सिकंदराबाद है, चेन्नई है, कोलकाता है, मुंबई है और हुगली है। यहाँ पर देखिए सिकंदराबाद में 73 का कंपटीशन चल रहा है, चेन्नई में 71 का कंपटीशन चल रहा है, कोलकाता में 71 का कंपटीशन चल रहा है, मुंबई में 66 का कंपटीशन चल रहा है, सबसे कम हुगली में कंपटीशन चल रहा है। संभावना है कि इस बार भी हुगली का कट ऑफ सबसे कम जाने वाला है, चूँकि अभी तक 60 ही स्टूडेंट फाइट कर रहे हैं एक सीट के लिए। तो चलिए धन्यवाद फ्रेंड, इसी तरह हमारे चैनल को बनाए रखिए, आगे आपको बताते रहेंगे, सारे चीज़ जानकारी देते रहेंगे, गवर्नमेंट जॉब रिलेटेड न्यूज़ सारी जानकारी आपको मिलते रहेंगे। तब तक के लिए आप सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, घंटी बता दीजिए। थैंक यू।